हे व्हाट्सअप गाइस, कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूँ बढ़िया। तो हम आज खेल रहे हैं चैप्टर 2 यानी दोपहर से। तो हम आज करने वाले हैं हेलीकॉप्टर एस्केप। सो गाइस, मैंने जैसा कि लास्ट एपिसोड में दिखाया था कि हमने बोट एस्केप कर लिया था। आप लोगों ने अच्छा खासा सपोर्ट दिया, तो मैं आज लेके आ गया हूँ चैप्टर 2 का हेलीकॉप्टर एस्केप। आज हम फिर से ग्रैनी और ग्रैंडपा का मुंह तोड़ के एस्केप करेंगे गाइस। चलो अच्छा वीडियो स्टार्ट कर देते हैं गाइस। गाइस अगर चैनल को चैनल को सब्सक्राइब कर देना भाई, प्लीज यार। इतना तो अपने भाई के लिए कर ही सकती हो, फटाफट से यार। थोड़ा अपने भाई को भी सपोर्ट दिखाओ। यहाँ कुछ नहीं है, कुछ भी नहीं। ग्रैनी आई सी के बच्चे, तेरा तो मुंह तोड़ के भागा था मैं। यही बैठा था हमारा, ये वजह पार्ट देने। जिन जिन लोग वीडियो देखा हो उन्हें पता होगा। और चैनल पे न्यू हो तो फटाफट से चैनल को प्लीज यार, इतना कर ही सकते हो मेरे लिए। ये मैं स्टैंड गन मिल जाए तो फिर तो बहुत ईजी हो जाती है गेम भाई। इनका तो मैं मुंह तोड़ देता हूँ। मुझे बेंच चाहिए। कि मैं इसे खोल दूँ यार फटाफट से। यहाँ कुछ है, ये था। वे आईसीयू के बच्चे कहाँ हो दोनों? कोई एक नीचे तो आओ। ओए गिरानी, तू आ गई नीचे? ओए मत शूट ही नहीं हुआ यार। शिट गाइस, मैंने पहले दिन में बोट एस्केप किया था, बट इसमें लगता है मेरा किस्मत साथ नहीं दे रहा। बट तेरे भाई ने पहले दिन में बोट एस्केप कर दिया यार, फर्स्ट डे। ऐसा तो कोई नहीं कर पाया, मैंने कर दिखाया गाइस। फटाफट से वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना भाई। और जिन्होंने मेरा बोट एस्केप वाला पार्ट नहीं दिया, जाके देख लो गाइस, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा। मेरी स्टैंडर्ड ले लो। अब मैं गिरहनी ने मेरे बेस बल्ला बजाया ना, मैं इन दोनों आईसीयू के बच्चे आ जा पहले, तो इससे पहले मैं एमओ ले लेता हूँ, क्योंकि तेरी बीवी आ जाती ना, मेरा दिमाग खराब कर देती है। ये वो आ गई ना, मैं कैसे ही पहले की ले लेता हूँ। ओके बाबे, मुझे जान दो ऊपर भाई। ये लोग जाने नहीं देते भाई। जिन्होंने मेरे पहला पार्ट देखा ना, कैश टैग नॉट यूज, क्योंकि हमें मिल चुका है, हमने बोट स्केप कर ही लिया है गाइस, समझ सकते हो। थोड़े हम ग्रैनी में फास्ट हो रहे हैं। कुछ भी नहीं है। ओ हेलीकॉप्टर की, फाइनली हमें हेलीकॉप्टर की भी मिल गई है। बट हेलीकॉप्टर का है यार, हेलीकॉप्टर है का? आई नो, बट गेम खेलेंगे तो पता ही चल जाएगा। मैं यहाँ पर गाइस, ये डोर यहाँ खुलेगा, देखते गाइस क्या होगा। बोट की नो यूज, पिक्चर ऑफ इजी लगाना है गाइस, लगा देते हैं गाइस फटाफट से।
अभी लगाऊंगा थोड़ी ना गाइस, यही अभी सारे छोड़ने वाला हूँ मैं फटाफट से, क्योंकि ग्रैनी और ग्रैंडपा कभी भी पोस्टपोन हो सकते हैं। वही क्रू बार था यार ऊपर, क्रू बार से हमें 2 बॉक्स खुल सकते हैं। इन 2 बॉक्सों में काफी चीज हो सकता है यार। तो डक्ट आई नो, बट कहीं यूज ही होना है, इसलिए मैं ऊपर ही छोड़, क्योंकि मुझे श्योर हूँ कि ऊपर ही होगा हेलीकॉप्टर, कहीं यूज ही होना होगा इस। मैं सब कुछ छोड़ यार भाई, सर मैं ऊपर ही छोड़ रहा सब कुछ। देखते हैं मेरी मेहनत कामयाब करती है, देखते हैं गाइस। जिनने मैं वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को भाई क्या कर रहे हो यार, फटाफट से लाइक करो यार, इतना अपने भाई के लिए कर ही सकते हो। यू आर कंट्रोल, ओके हम हेलीकॉप्टर को कंट्रोल कर सकते हैं फाइनली। चलो, लग रहा है हम आज इजीली कर ले। सेफ्टी, ओके, हमें सेफ्टी मिल गई है। कोई आया? नो, मुझे स्टैंड करने ना दो, तुम दोनों का मुंह तोड़ने का टाइम आ गया है। मुंह तोड़ दूंगा आज मैं फुल जोश में हूँ। तुमने आज मेरा पहला दिन में बैंड बजा दिया, मुझे मार दिया। ये आजा, आजा बुड्ढे, आजा चिपकांडी, तू आ रहा होगा ये पता है, क्योंकि तू कैमरे से भी चेकिंग कर रहा था आपका, मुझे पता था बुड्ढे आएगा तू। ओह कैचे, नहीं एमो मत चूसा करो यार, एमो मत लो बस, मेरे को की भी देती रहा यार, मैं की अटैक करता हूँ। कटिंग क्लास, मुझे वेपन नहीं मिला यार, वेपन कहीं हुआ, देखते हैं घूमते रहते हैं कहीं मिल जाए। अभी कुछ नहीं है। ओह गैसोलीन कैन, यहाँ की लाइट काट दे दो। कटिंग क्लास पर यूज हो रहा है। मैं सारा सामान पर छोड़ के आऊँगा। हाँ, मुझे क्या मिल रहा है यार, आज कुछ मिल ही नहीं रहा। वेपन ही मिल जाता है तो थोड़ा बहुत ईजी हो जाता है, रेंज मिल जाए तो वहाँ कुछ होगा। यहाँ मैंने चेक नहीं किया ना, कुछ भी नहीं है यार, इसका तो अभी तक यूज़ नहीं हुआ कहीं भी। आई नो, मैं फ्रश छोड़ नहीं हूँ। यहाँ मैंने को क्या मिला, आई नो मुझे कुछ नहीं पता। यहाँ क्या है, स्पार्कल, तुमने बोट एस्केप कर लिया, हमें बोट का सामान भी दे रहे हैं, वाह। तो यार मैं गैसोलीन तो उसमें ही भरना पड़ेगा ना, हेलीकॉप्टर में फटाफट में भाई मैं सारा सामान ऊपर ही छोड़ देता हूँ, क्योंकि आज मैं भाई दूसरे दिन में नहीं भाई, क्योंकि पहले ही दिन इतना खराब किया, मुझे मार दिया, कुछ मिल ही नहीं रहा यार। सब कुछ ही ला के छोड़ दे रहा हूँ, यहाँ बोट भी है यार। चलो थोड़ी देर पिक्चर ऑफिस लगा देते हैं।
हेलीकॉप्टर की यहाँ पड़ी हुई है यार। भाई मैं एडिटिंग नहीं करता यार। नहीं ट्रेडिंग कर देते हैं, देखते हैं एडिटिंग करना कर दूंगा। गाइस मैं कुछ ही दिनों में फ्री फायर भी खेलने वाला हूँ, फ्री फायर की भी वीडियो बनेगी। तुम्हारा भाई फ्री फायर में भी धमाल मचाने वाला है। कुछ मिल ही नहीं रहा यार, क्या करूँ। यहाँ कुछ है, देखो आ नहीं जाए। वेंच, फाइनली हमें कुछ तो मिला काम का। ओके, किराने हो गया पावर। आ जाओ यार, तुम्हारा मुंह तोड़ तोड़ के भाई बोर हो चुका। क्या बोलो। हम मुंह तोड़ने टाइम आ गया। आईसीयू के बच्चे, मुझे ये मौत देनी तो तेरी ट्रेन आ जाती, तेरी बीवी। आजा आजा, आजा गिरानी आजा। वो पीछे थी मेरी है चिकांडी। नहीं भी मर गया। यहाँ क्या है? वो पैडलॉक की, ये कहाँ यूज होना है यार? पैडलॉक की दे रहे मुझे। चलो कहीं यूज होना, मैं फटाफट से सारा सामान हम लोग ऊपर ही रखने वाला। मेरी शॉर्ट गन में नहीं यार। एक पिक्चर मार देना। कुछ भी मिल ही नहीं रहा यार। वेपन नहीं हो जाए, अरे वेपन नहीं यहाँ पड़ी हुई है। चलो फाइनली हमें वेपन की मिल गई है। ओके भाई तभी नहीं टिके यार। भाई वीडियो बनाना पड़ रहा है यार, मेहनत करेंगे तभी तो आगे बढ़ेंगे भाई। प्लीज़ यार, वीडियो को लाइक नहीं है तो वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पे न्यू हो तो भाई क्या कर रहे हो यार, फटाफट से कर दो भाई। भाई ये तो कितना कर ही सकते हो।
यार ये बुढ़े सुढ़े सब के सब मेरे पीछे। देखो भाई सारा सामान है यार, शॉर्ट करना ले लेते हैं। हेलीकॉप्टर फाइनली। ये हेली अच्छा डक टेप क्या पता ये यूज होना कहाँ बनना है कैम कि यहाँ बनाओ क्या पता ओके यही बनना है। सुनता रहा ग्रैंडपा सॉन्ग तो। ओके हमने आ रहे हैं आज का हमारा हेलीकॉप्टर एस्केप करके किराने के घर से भागने जा रहे। देख रहे हो गाइस हम भाग रहे हैं गिरैनी आजा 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 गिरैनी आजा जल्दी से आजा। हम फाइनली भाग गए गिरैनी के घर से। देख रहे हो गाइस गिरैनी और ग्रैंड पास शकल ताकते रह गए। डांटिए भाई वीडियो नहीं लाइक किया तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना फटाफट से यार। आज मैंने हेलीकॉप्टर स्केप भी कर लिया। हम आज करने वाले बोट स्केप भी हो गया है। अब हमें करना है डोर स्केप। ओके अब गाइस जल्दी से लाइक कर दो
अगर इस पे अच्छे खासे व्यूज आते हैं तो मैं क्या बोलूँ यार भाई, आगे से मत जाओ, डोर स्केप भी ले आऊंगा। ओके बाय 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 गाइस।